आज मैंने कल के ब्रत के लिए बनाया है, मात्रे दो चम्मत देसी घी से ब्रत का बहुती टेश्टी खाना, इसमें बहुत ज़यता चीज़ें इस्तिमाल नहीं की जाती हैं, صिर्फ दो चीजों से मैंने ये ब्रत का खाना बनाया है, तो चलिए साथ में मिलके आज के अलु की जो क्वांटिटी यह लगभग आठ आलु मैंने इस्तिमाल किया है ओर अब हम इन अलुओ को अच्छे से हुद्ध कद्धू कस की और अब मैं दो हरी मिर्च इसमें बारिक बारिक काट के डाल देती हूँ मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं और डाल दिया है मैंने इसमें बारिक कटा हुआ हारा धनिया आप चाहे तो यहां पर इसमें पीसी हुई काली मिर्च का भी इस्तिमाल कर सक धनिया डालने के बाद इसमें डाल रही हूं मैं एक चमच ब्रत वाला नमक सारी चीजों को अच्छे से मिलाते हुए मिक्स करेंगे बहुत से हमारे फ्रेंड्स कमेंड करते हैं कि ब्रत में मैं नमक नहीं खाती हूं तो आप क्या करें कि आठे में जो मैंने नमक डाला है उसक इससे bind कर देना है, इसको कोई shape नहीं देना है बस bind करते हुए इसको design देनी है सबको अच्छे से bind करने के बाद अब मैंने आप पे stand लिया है, और इनके सांचों में मैं आदा चंवाद देसी घी लूँगी और घी को सारे सांचों में फैला दूँगी और ये गरम है आप पे stand तो इसमें तयार की हुई जो balls है ना उनको ऐसे रख दूँगी और अब मैं क्या करूँगी थोड़ा सा देशी घी और लूँगी लगभगादा चम्मच और सारी balls के उपर ऐसे spread कर दूँगी बस आब हमें इसको cover कर देना है और दो-तीन मिनट के लिए छोड़ देना है तीन मिनट बाद इनको हम पलट लेते हैं तो जो तीन साचे है ना इनके उपर क्या होता है कि जो flame है ना उसकी direct आज पड़ती है तो इसकी बज़े से ये जल्दी सिखना शुरू हो जाते हैं तो आप ध्यान से इनको फटापट पलट दें और फिर से cover कर दें ये हमारा breath का खाना हो गया है ready इसका color भी देखिए कितना बढ़िया है इसको सिखने में low flame पे लगभग 6-7 मिट लगा है ये मैंने रख लिया है तैयार किया हुआ ब्रत का खाना साथी साथ मैंने दही रखा है उसमें थोड़ी काले मिज डाली है और रख लिया है एक आम ब्रत की थाली हमारी हो गई है ready ये जो ब्रत का खाना है बहुत soft होता है उपर से भी soft होता है अंदर से भी soft होता है तोड़के दिखा देती हूँ कि अंदर से भी अच्छे से सीख गया है गरम है तो इसलिए मैं जल्दी नहीं तोड़ पा रही हूँ तो मैं जा रही हूँ इस खाने को खाने के लिए आप सब भी इसको सोंबार के ब्रत के लिए अजस्ट